जय हिंद। अशोक बेस्ट हेल्थ केयर में आपका स्वागत है। आज हमारे साथ में है पंकज कुमार जी, ग्रेड झारखंड से। आप इंजीनियर हैं, आपने बीटेक किया हुआ है और आप वर्तमान में रेलवे ग्रुप सी में चयनित हैं। कान के बिंदु और कान की तकलीफ के चलते आप हमारे पास पहुंचे हैं। आपकी तकलीफ है, क्या तकलीफ है पंकज कुमार जी, प्लीज़ बताइए। सर, हम जब दिल्ली में रांची में दिखाए थे तो वहाँ पे बताया गया कि कान का जो है नस में दिक्कत है। जी जी। लेकिन अभी हाल फिलहाल में रिसेंट में हम CMC वेलोर गए थे जी। तो वहाँ बताया गया कि कान का हड्डी में दिक्कत है। हड्डी की दिक्कत है। आपको व्यक्तिगत रूप से क्या तकलीफ महसूस होती है? क्या कुछ व्यक्तिगत रूप से जब कोई ज़्यादा धीरे बोलते हैं ना तब हमको मतलब लगता है कि सुनाई में कमी है। ऐसे नॉर्मल बातचीत में कभी दिक्कत नहीं होता है। अच्छा, इसके अलावा आपने बताया कि कुछ अवांछित आवाज़ें आती है। आवाज़ आती है, जैसे सीटी बजना, हवा चलना जी। ऐसे। ठीक है, अब हम विभिन्न जांचों द्वारा अध्ययन करना चाहेंगे कि पंकज जी के कान में क्या चल रहा है। प्लीज शो द मॉनिटर। So here we can see TM is intact. Okay. EAC is congested. ठीक है, इस तरफ देखिए, दूसरा कान भी दिखाइए। ओके। देश के विभिन्न हॉस्पिटल्स में आपने विजिट किया, CMC गए और कहाँ विजिट किया आपने? दिल्ली भी गए? हाँ, दिल्ली गए और रांची गए। ठीक है, अब टीम द्वारा विभिन्न जांचें करके इनकी तकलीफ को समझने का प्रयास किया जाएगा और अगर कुछ परिवर्तनीय है, रिकवरेबल है तो उसे रिकवर किया जाएगा। थैंक्स फॉर कीपिंग ट्रस्ट इन अशोक बेस्ट। जय हिंद। नमस्कार, जय हिंद। अशोक बेस्ट हेल्थ केयर में आपका स्वागत है। आज हमारे साथ में है इंजीनियर साहब पंकज कुमार जी, गिरिड झारखंड से। आप रेलवे ग्रुप सी के अभ्यर्थी हैं और बहुत ही जुझारू मेहनती व्यक्ति हैं और आपके कान से संबंधित कुछ तकलीफ थी जिसके चलते आप हमारे पास पहुंचे हैं और अब हम पंकज जी से जानना चाहेंगे। पंकज जी, आपको कान से संबंधित क्या तकलीफ है? सर, वो कान में थोड़ा सा कम सुनाई देता है, जब कोई धीरे बोलते हैं तब थोड़ा सा दिक्कत होता है हमको जी। और यहाँ तक कि रेलवे का सारा एग्जाम मेरा ये सब कुछ क्लियर हो चुका है। एग्जाम वेरी गुड, कांग्रेचुलेशंस। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन क्लियर हो गया, लेकिन मेडिकल में मेरे को दिक्कत कर दिया कान को चलते जी। तो कान के जी, कान के बिंदु के चलते सुनाई में थोड़ा सा गिरावट है और हम देख सकते हैं जो तकलीफ है। और अब दूरबीन पद्धति द्वारा आपके इस ऑपरेशन को संपन्न किया जाएगा। ठीक है, और आपके इस बिंदु का निवारण किया जाएगा ऑपरेशन के दौरान और पश्चात हम फिर से वार्तालाप करेंगे और सबसे पहले संवेदनाहरण की प्रक्रिया होगी ताकि ये ऑपरेशन दर्द रहित रहे। थैंक्स फॉर कीपिंग ट्रस्ट इन अशोक बेस्ट। जय हिंद। यहाँ हम देख सकते हैं पिस्टन जो प्लेस किया जाएगा अभी। पंकज जी, दूरबीन से आपका कान का ऑपरेशन संपन्न हो गया है और अब हम कान के बाहरी हिस्से को देख रहे हैं जहां ऑपरेशन के बाद पिस्टन रखने के बाद में ऑपरेशन के बाद ड्रेसिंग कर दी गई है और ये बीटाडिन युक्त गॉज पीस रखा गया है। एक बार कान का पिछला हिस्सा भी दिखा दीजिए और हम देख सकते हैं कान के पिछले हिस्से पर किसी प्रकार का कोई चीरा कट टाका निशान नहीं, क्योंकि ये पूर्ण आंतरिक विधि द्वारा किया गया है। ठीक है, ओके। और एक बार पंकज जी से हमें मिलवा दीजिए। पंकज जी, आंखें खोल लीजिए। ठीक हैं, स्वस्थ हैं? यस सर। कोई तकलीफ तो नहीं है? कोई तकलीफ नहीं। हम सामान्य रूप से बात कर रहे हैं जैसे पहले कर रहे थे। आवाज़ में आपको तीक्ष्णता लग रही है? आवाज़ अभी अच्छी लग रही है सर। अच्छी लग रही है? यस। तो आप जिस चीज़ के लिए यहाँ आए थे वो आपको मिल पाया? सर, अभी जैसे बाद में आप बोले सीमेंट डाला जा रहा है जी, तो उसके डालने से पहले मतलब मुझे बहुत अच्छा बहुत तेज लग रहा होगा। हाँ, सीमेंट डालने से कंडक्टिव अवरोध आ गया है। सीमेंट को जेल फॉर्म को पैक कर दिया गया है और ड्रेसिंग से एकदम पैक कर दिया गया। आपको बाद में वीडियो में देख पाएंगे किस तरह से कान की पट्टी कर दी गई है। ठीक है, तो उसकी वजह से वापस से वो बंद कर दिया गया है। पर जब हमने आपको असेस किया उस समय आपको कितने % इंक्रीज मिला उस टाइम? जी,
उस टाइम तो मेरा पूरा आवाज़ सुनाई दे रहा था मुझे। जैसे पहले ऑपरेशन से पहले कितना सुनाई देता था? 100 पहले जीरो से यदि 100 हम के बीच में? बोल सकें 100 में से, तो 100 में से पहले यदि 40 बोलेंगे तो जी। इसमें 80-90 बोलेंगे। 80-90 तक सुनाई दे रहा था। यस सर। ठीक है, अभी आपको सामंजस्य बनाना पड़ेगा कि आवाज़ें अब आपको बहुत तेज़ लगेंगी। अच्छा। ठीक है, यस। ओके, ओके, ऑल द बेस्ट। थैंक यू।